إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد ولا ند ولا مثيل له ولا مثال له وأشهد أن سيدنا ومولانا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة فترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين ہجری سال کا آغاز ہے اور دنیا میں تو پتہ نہیں کیا ہوتا ہے لیکن ہمارے یہاں ہجری سال کی ابتدا یہ تقریباً 10 دن ملک یرغمال رہتا ہے چھٹیاں ہوتی ہیں سڑکیں بلاک ہیں کاروبار بند ہے ٹرانسپورٹ بند ہے اور یہ سلسلہ چلتا رہے گا بند ہونے والا نہیں ہے دیکھا جائے تو ہم ایک غریب قوم ہیں ہم اس قسم کی عیاشی افورڈ نہیں کر سکتے ان چیزوں سے ہوتا کچھ نہیں ہے لیکن جن لوگوں کے مذہب کی بنیاد ہی یہ جذباتی کیفیت ہو دلائل نہ ہو ان کے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ بن جاتا ساری پولیس ساری رینجرز فوج لگی ہوئی ہے اور ان کے لیے رستہ اگر یہ عبادت ہے تو ہر مذہب کی عبادت اس کی اپنی عبادت گاہ میں ہوتی سڑکوں پر کوئی ملک کوئی مذہب عبادت نہیں کرتا اس کو دیکھ کر پھر کچھ دوسرے لوگ بھی اپنے دنوں میں اسی طرح کرتے جلوس نکالتے ہیں اصل میں یہ میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ یہ شو آف پاور ہے اپنی سٹرنگتھ دکھانی ہے جس طرح فلیگ مارچ ہوتا ہے پولیس کا دباؤ ڈالنے کے لیے دبدبا قائم کرنے کے لیے اسی طرح کی حرکتیں ہیں ان کا دین کے ساتھ مذہب کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے ان حرکات سے جو پڑھا لکھا طبقہ ہے وہ متنفر ہوتا ہے کوئی زمانہ تھا اولاد پہ قابو رکھنا آسان ہوتا تھا آپ اس کے دوستوں پہ نظر رکھتے تھے ملنے سے منع کرتے تھے اور بچے کو باہر نہیں جانے دیتے تھے یہی ذرائع ہوتے ہیں اولاد کو قابو کرنے کے مشین تو ہے کوئی نہیں کہ آپ سوئچ آف کر دیں گے اور وہ چلنا بند کر دے حفاظتی اقدامات یہی تھے کہ اس کے دوستوں پر نظر رکھی جائے دوستوں کو آنے نہ دیا جائے اسے دوستوں کے پاس جانے نہ دیا جائے گھر واپسی کا وقت رکھ دیا جائے اتنے بجے گھر آ جایا کرو لیکن اب یہ ممکن نہیں رہا اب آپ کو پتہ ہی نہیں کہ اس کا کون کون سا دوست جو ہے وہ اس کی بڑی لسٹ پہ ہے سینکڑوں ہو سکتے ہیں ہزاروں ہو سکتے ہیں اب آپ دھکے دے کے اسے باہر نکال دیں گے باہر بھی کبھی نکلا کرو وہ کمرے سے ہی نہیں نکلتا پہلے آپ محلے میں نہیں جانے دیتے تھے اب وہ ایک کلک میں نیو یارک ہوتا ہے دوسری کلک میں وہ لندن ہوتا ہے تیسری میں پیرس ہوتا ہے کوئی رکاوٹ ہی نہیں
जो चाहता है जिस मजहब के बारे में चाहता है वो पढ़ता है। पहले तो लोग दूसरे मजहब की मस्जिद में नमाज नहीं पढ़ने देते थे, बल्कि अगर दूसरे मजहब की मस्जिद में अजान हो जाए तो उस पे आखिर में कलमा भी नहीं पढ़ने देते थे। ये तो वाबियों की मस्जिद की अजान है। लेकिन अब वो बैरियर भी कोई नहीं रहे। आप एक अपनी मर्जी के, अपने मजहब के, अपने फिरके के मौलवी की तकरीर सुनना चाहते हैं, साइट पे लाइन लगी होती है दूसरों की भी उसी टाइटल के साथ, कभी बंदा सुन लेता है। लिहाजा ना तो अब उलमा की कोई होल्ड रही है नौजवानों पर, ना वालिदैन की रही है। अब वो सब कुछ सुनते हैं, सब कुछ देखते हैं। अब उन्हें अगर कोई चीज पकड़ सकती है तो वो दलील पकड़ सकती है, मां बाप नहीं पकड़ सकते। दलील हम कम से कम औलाद को देने के लिए तैयार नहीं। अगर किसी आलम से पूछी जाए तो वो अपनी इंसल्ट समझता है, किसका मतलब ऐसे मेरी बात पर एतबार नहीं, वो अपनी शख्सियत की नफी समझते इस बात को। ये सब कुछ मिल मिला के ऐसा कवाम तैयार हो गया है कि हमारे यहां नस्लें इल्हाद की तरफ चल पड़ी हैं। जी ये सारे मजहब बस खून ही बहाते हैं। जिस मजहब में देखो लोग इसलिए चिमटे हुए कि उस मजहब के खुदा के पास जन्नत नाम की एक अय्याशी की जगह मौजूद है। जीसस क्राइस्ट के पास जन्नत है, ईसाई चिमटे हुए। अल्लाह के पास जन्नत है, मुसलमान चिमटे हुए। हिंदू कहते हैं हमारे भगवान के पास जन्नत है। ये सारा झगड़ा जन्नत का, जिसको जिस पर एतबार है वो जन्नत के लिए उसी के साथ लगा हुआ। लोग अब मजहब को यह समझते हैं, वो इसको अपनी रूहानी जरूरत नहीं समझते। हम बेशक पर्दे डालें लेकिन हकीकत यह है कि अब हमें इन सवालात का सामना करना पड़ेगा कि ये क्या है, ये क्या हो रहा है। अर्ज यह किया गया था कि कोई जमाना था कि अंबिया जब दावत लेकर उठा करते थे तो उन पर यह इल्जाम लगा करता था कि ये नई सोच लाकर आए। मा समिअना बिहाजा फिल मिल्लत अल आखिरा, मा समिअना बिहाजा फी आबाइन अल अव्वलीन। ओए कोई नवी गल है, प्यो दादे से नहीं सुनी हमने कभी, पिछले लोगों में असलाफ में कभी नहीं सुनी। यानी नबी हमेशा अप टू डेट दावत लेकर उठते थे, जदीद लेकर उठते थे। अब इस्लाम पर दकियानूसियत गालिब आ गई है। मौलवी कहता है कि नई बात की नहीं कि बंदा मुर्ताद हुआ नहीं। किसी जमाने में हम पर यह इल्जाम था कि हम जमाने के साथ चलते हैं, सोच में हम जमाने के साथ होते हैं, जमाने से पहले सोचते हैं। अब हमने या तो हमारे अंदर हिम्मत नहीं नौजवान का सामना करने की। आम नौजवान इतना कुछ, यानी आलिम मदरसे में बैठा हुआ सिर्फ अपनी फिकह की किताबें पढ़ता, अपने असलाफ की सवाने उमरियां पढ़ता, उनकी पूजा करता है। जवान सारे मजाहब की पढ़ लेता, उसके पास इल्म ज्यादा है इनकी बनिस्बत। जिस ड्राइवर ने सारी गाड़ियां चला ली हूं उसे पता होता कि किस गाड़ी का गेयर किस जगह है, कौन सी गाड़ी क्लच दबा के स्टार्ट होती है। अकेला अपनी गाड़ी चलाने वाला बस अपनी गाड़ी का माहिर होता है। आजकल के नौजवान का सामना करना उलमा के लिए कोई आसान बात नहीं है, इसलिए वो अवॉइड भी करते। आप अंदाजा करें, मैं सिर्फ एक मिसाल आपको देने लगा कि हम कहां खड़े हैं, नौजवान कहां खड़े हैं। और ये नौजवान हमारा मुस्तकबिल है, इस उम्मत का मुस्तकबिल है। हम तो अपनी इनिंग खेल चुके हैं, हम ज्यादा से ज्यादा कोच बन सकते हैं, खेलना इन्होंने है। इनको इतना इजी ना लें, ये कल के मौलाने हैं, अल्लाह ने इन्हें चुना, ये अल्लाह की सिलेक्शन है, अल्लाह को इन पर एतबार है। हमारे यहां एक मसला चल रहा है कि कफ्फे सौब जो है कपड़े को लपेटना,
इससे नमाज में फर्क पड़ता है। हमारा फतवा यह है कि यह मकरूह तहरीमी है। कफ्फे सौब, सौब असल में कहते हैं अनसिले कपड़े को जिसे आप क्लाथ कहते हैं। इसका इतलाक हम कहां कर रहे हैं कि अगर टी शर्ट है तो उसमें नमाज मकरूह तहरीमी है। कफ्फे सौब के मसले में टी शर्ट जेरे बहस ही नहीं, जबरदस्ती हम इसको घुसा रहे हैं, इसलिए कि उसने तो आप ये कहते ना कि वो कपड़ा नीचे कर दे, अगर किसी ने अपनी कमीज जो है वो टुंगी हुई है अपने बाजुओं से तो नीचे कर दे। अब उस बेचारी की है ही नहीं तो उधार लेके नीचे करे साथ वाले से, वो तो उसकी यूनिफॉर्म का हिस्सा है। सैकड़ों आदमी एयरपोर्ट पे टी शर्ट में यूनिफॉर्म में गए हुए तो वो एक्स्ट्रा जिप लगा के जाया करे कि नमाज के टाइम में कमीज के आगे वो जिप लगा के तो मैं हिस्सा जोड़ के नमाज पढ़ा करूं बाद में उतार दिया करूं। असल में मौलवी साहब को इन चीजों से पाला नहीं ना पड़ता, उनका तो एक ही जुब्बा है, सारी जिंदगी उसी के गिर्द वो तवाफ करते। या तो उन्हें खुद मसाइल से दो चार मुंह बाहर निकले तो उन्हें पता चले कि लोगों का मसला क्या है। आपने फतवा दे दिया और आराम से सो गए और उसकी नमाज उसका सुकून जाया कर दिया। और फिर यह कहे मकरूह तहरीमी का मतलब यह हुआ कि आपने अगर इसको दोहराया तो हुई नहीं तो फिर उसे पढ़ने की जरूरत ही क्या है। टी शर्ट वालों पर नमाज माफ कर देनी चाहिए। अगर पढ़ के भी उसने हराम करना है और ना पढ़ना भी हराम है तो ना पढ़ के हराम करेगा ना, वो पढ़ के क्यों हराम करेगा भाई। सब कहते हैं अनसिले कपड़े को, इसीलिए कहा गया कि वो खवातीन जो निकाह की उम्र से निकल जाए, अट्रैक्शन खत्म हो जाए। फलैस अलैहिन जुनाहुन अन यदअन थियाबहुन, तो उन्हें कोई गुनाह नहीं है कि वो अपने सियाब उतार दें। सियाब का मतलब जो एक्स्ट्रा चादर उन्होंने रखी हुई है सौब, उसको हटा दें, कोई मसला नहीं। इससे मतलब यह नहीं कि कमीज उतार दें, सिला कपड़ा यहां मुराद ही नहीं है। सियाबहुन, इस तरह फरमाया कि तीन टाइम ऐसे हैं कि इसमें किसी को तकलीफ मत दो, ये प्राइवेट टाइम है। मिन कबल सलात अल-फजर, फजर की नमाज से पहले किसी को डिस्टर्ब मत करो। वहीन तदउन थियाबकुम मिन अज़-ज़हीरा, और जोर के वक्त जब तुम अपने कपड़े उतार चुके हो, सलवार कमीज मुराद नहीं। खवातीन जब अपना दुपट्टा उतार के रख देती हैं तो कहा गया कि इसमें बच्चे भी दाखिल ना हो। सियाबहन, मसला क्या है? मसला यह है कि नमाज में अपने सौब के साथ खेलते मत रहो। ये सियाब के साथ खेलना क्या होता है, आपने इमाम काबा साहब को भी देखा होगा, उठ के वो कितनी देर परना सीधा करते रहते, ये है जुब्बे को दुरुस्त करके रखते हैं, ये मुराद। टी शर्ट नहीं मुराद इस, वो बेचारी तंग ही नहीं करती, कहीं लटकती नहीं। कंदूरा मुराद है, जुब्बा मुराद है, परना मुराद है, पगड़ी लटक रही है, कभी उसको उधर कर लिया, कभी कभी उसको उधर कर लिया, कभी उसको देखा कि लंबाई ज्यादा हो गई एक रकत के साथ या कम हो गई, जैसे लोग दाढ़ी पकड़ के नमाज में चेक करते रहते हैं बड़ी होगी छोटी होगी, कान में खारिज करते रहते। ये माना है कि किसी के सामने खड़े हो, उसके एहतराम का तकाजा यह है कि अपनी तवज्जो उधर रखो, नजरें झुका के रखो। लेकिन वो ठोक देते, इसका नतीजा यह है कि लोग मजहब से बेजार होते चले जा रहे हैं कि इसको हमारी फिक्र ही कोई नहीं। हालांकि मजहब को है, मौलवी साहब को बेशक ना हो, मजहब सफर में आपकी नमाज कसर कर देता है। बीमारी में उसने ये नहीं कहा कि कैंसर हो तो रोजा छोड़ो, जुकाम भी हो तो छोड़ सकते हो, मर्ज मुख्तस नहीं किया कि लाजमन जान निकल रही हो तो छोड़ो। वैन कुन तुम मरीजन, इसी तरह बारिश है, कहा कि बारिश का पानी पाक,
अगरचे आप देख रहे हैं कि गटर उबल रहे हैं, पानी सड़कों में आ रहा है, लेकिन कहा कि ये तुम्हारे अब बस की बात नहीं। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। लेकिन नौजवानों के हमने अपने फतवों से बदगुमान कर दिया, और यही काम यूरोप ने किया था। यूरोप में सदियां लगी थी मजहब को रिट्रीट होकर चर्च में कैद हो जाने में। जरा जरा सी बात पे लोगों को जलाकर मारा जाता था, टिकटिकी पर मारा जाता था। नई सोच आई नहीं कि मुर्ताद हुआ नहीं, गिलेलियों के साथ क्या किया। उसके बाद जब मासिस के अंदर नफरत पैदा हो जाए किसी के बारे में, तो मजहब किस पे जीता, दरख्तों के साथ तो नहीं ना लगता। मजहब तो इंसानों में चलता है ना, कि जब इंसान उससे नफरत करने चल लग जाए तो मजहब खत्म हो जाता, सिर्फ जुबानों पे रह जाता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को आप पढ़ें तो ऐसे जोड़कर नबी ने रखा है बंदों को अल्लाह के साथ कि पता चलता था अल्लाह ये पास बैठा है। कानी राय तो हो फिरकन, मैं से पता चलता था हम रब को सामने देख रहे हैं। ऐसा दुख दर्द में शरीक है रब, लेकिन हमने तो बड़ा बेरहम बना के पेश किया। नतीजा यह है कि लोग मुंह से बेशक न कहें, लेकिन अंदरों अंदर हमारा नौजवान इससे मुतनफिर हो चुका है। अच्छा, अब यह है कि उसे मजमे में कहने की जरूरत नहीं, वो फेक आईडी बना लेता और उस पर बकवास करता रहता। अब्बा ये समझता कि मेरा बेटा बड़ा ही मोमिन है, बड़ा ताबेदार बेटा है, और बेटे ने उधर मुलहिद जो है वो साइट बनाई हुई और मंड के रखा हुआ इस्लाम को। पता ही नहीं, किसी को पता ही नहीं चलता कि मौलवी का अपना बेटा, बल्कि मौलवी, एक मुलहिद से बात हुई तो अंदाजा हो गया कि ये बंदा पढ़ा लिखा। हमारा आमतौर पर यह कि शायद यूरोपियन माहौल में रहने वाले बच्चे, अंग्रेजी पढ़े हुए बच्चे, वो दीन से मुतनफर हो गए, ऐसा नहीं है। आप यकीन जाने कि जितने रेफरेंसेस उनको पता है मौलवी साहब को पता नहीं। मैंने पूछा उनसे कि आप कहां से हैं, क्या करते हैं, दीन कहां से आपने स्टडी किया है। पता चला कि मौसूफ फारिग तहसील आलम है और एक जामिया के मुदर्रस हैं, मुअल्लिम भी हैं, हाफ़िज़े कुरान भी हैं और इस्लाम के खिलाफ भी हैं। भाई आपको क्या हुआ है? पता चला कि वो शिकालात उनके बहुत पहले से थे। जब वो मदरसे में पढ़ रहे थे, स्टार्ट किया था उन्होंने, तब से वो शिकालात थे। जब उन्होंने अहदीस का दौरा शुरू किया तो वो बड़े। अच्छा, उन्होंने किसी से दवाई नहीं ली, इसलिए नहीं ली कि अगर किसी से पूछ लिया, किसी स्टूडेंट से डिस्कस कर लिया, किसी क्लास फेलो से डिस्कस कर लिया, तो वो मौत में हमको बता देगा कि इसके ख्याल तो बड़े बागियाना है, तो मैं मदरसे से निकाल दिया जाऊंगा और प्यो मेरा जो है वो चम पट लेगा, छुपा के रख। जब खुद मुअल्लिम हो गए तो कोई ऐसी बात नहीं की कि स्टूडेंट बाहर जाके मां बाप को बताएंगे हमारे जो है वो मुअल्लिम इस किस्म की बातें करते हैं, और वो शिकायत जामिया में पहुंच जाए और नौकरी चली जाए। हालांकि इश्कालात इतने बड़े नहीं थे, सिर्फ चैनल ठीक करने की जरूरत थी, उसको डिफाइन करना था बस। इश्कालात इतने बड़े नहीं थे, लेकिन उनके नजदीक वो जिंदगी मौत का मसला था। अल्हम्दुलिल्लाह मसला हल हो गया। जब उन्होंने बात की, अब चूंकि वो फेक आईडी पे बात कर रहे थे, लिहाजा उनके लिए आसान था अपनी बात रखना। तो अर्ज ये है कि अब नौजवान उस मजहब को पढ़ता है जो किताब में है और उसको देखता है जो मार्केट में है, तो ये तजाद उसे सामने नजर आता है। बहुत जरूरी है कि हम, जैसे मैंने अर्ज किया वो जो टी शर्ट वाला मसला है, जब सहाबा के जमाने में टी शर्ट थी नहीं तो
उस जमाने से मिसाल तो कोई नहीं मिलेगी, उसको कैसे ठोंका जा सकता है। यानी आप अंदाजा करें इस्लाम की, मैंने अर्ज किया था कि इस्लाम किसी जमाने में वो मजहब होता था कि जो हमेशा वक्त से पीछे नहीं, वक्त के बराबर नहीं, वक्त से आगे चलता था। आइमा में आप देखें, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह को, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान से थे, हाशमी थे, पढ़ाया भी है, पाला भी है, ये बच्चे गए थे, टीनेजर, उन्होंने इनके अखराजात भी बर्दाश्त किए और पीछे घर के जो माली मदद थी वो भी की उन्होंने। जब ये पढ़ लिख गए तो जाहिर है इनके पास इमाम मालिक का भी इल्म था, मुअत्ता इमाम मालिक ने कुरान की तरह हिफ्ज थी, ऐसे खड़े होकर फरफर सुना देते थे। इमाम मालिक का इल्म भी था, दीगर अइमा का भी मिल गया, इमाम यूसुफ के भी शागिर्द हो गए। जितने आदमियों से इंसान मिलता है कुछ ना कुछ सीखता है, इल्म बिखरा हुआ। अब इन्होंने इख्तलाफ किया इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह से, बाज मसाइल में फर्क कहां पड़ा था, किताब व सुन्नत तो नहीं ना बदली, सहाबा के अमाल तो नहीं बदले, बदला क्या है, फिका क्यों तब्दील हुई है, फतवा क्यों तब्दील हुआ, नया इमाम क्यों पैदा हो गया भाई, हालात तब्दील हुए, फतवा तब्दील हो, पिछले इमाम का फतवा बिल्कुल सही था लेकिन उनके अपने जमाने के लिए सही था, उनका जमाना चला गया, उर्फ तब्दील हुआ, फतवा तब्दील हो गया। खुद इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह जब वो इराक में थे इमाम अबू यूसुफ के पास, उनका फतवा और है, उसको कहते हैं इमाम शाफी की फिके कदीम। जब ये शिफ्ट हो गए मिस्र में, इनका फतवा तब्दील हो गया, उसको कहते हैं इमाम शाफी की फिके जदीद। इलाका तब्दील होने से फतवे तब्दील हो गए, अब तो दुनिया तब्दील हो गई है भाई, अब तो आपका मजहब जो है पूरी दुनिया एक मोहल्ला बन गई है, मोहल्ले में बात फैलने में फिर देर लगती है, दुनिया में अब फैलने में उससे कम वक्त में जल्दी फैल जाती है, कुछ नहीं बदली वो, अभी तक फतावे आलमगीरी चल रहा, उसी से कॉपी करके वो कफे सोप ठोक दिया उन्होंने, रद्दे मुख्तार दुर्रे मुख्तार उसे कॉपी किया और पेस्ट कर दी, ऐसे काम नहीं चलेगा। अब देखिए हमारे यहां पुराना फतवा यह था कि एक मुसलमान काफिर का वारिस नहीं हो सकता, अगर बेटा मुसलमान हो गया और बाप काफिर है, बाप फौत हो गया तो बेटा उसका वारिस नहीं बन सकता, लेकिन अब ये तब्दील हो गया, अबू तालिब की सारी जायदाद अकील ने ली है, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को एक मसवाक भी नहीं मिली विरासत में उनसे, अकील ने वालिद की समेटी, लेकिन मसला पैदा हुआ कि यूरोप के अंदर बहुत सारे नौजवान मुसलमान होना चाहते हैं लेकिन उनके वालिदैन मिलियनेर नहीं बिलियनेर हैं, बेटा भी अकलौता है और वो इनकार कर देता कि जी मैं नहीं लेता वालिद की, उनके यहां तो आपको पता है ना वसीयत चलती है, वो कुत्ते के नाम भी वसीयत कर जाते, ट्रस्ट कायम कर दिया जाता है, वो बिलियंस कुत्ते के अकाउंट में चले जाते हैं, उसकी खूब मालिश होती है, उसके लिए कमरा बनता है जनाब, उसकी मसाज होती है, शैंपू से नहलाया जाता है और पैसा सारा उस पर खर्च होना शुरू हो जाता है। तो कहा गया कि बहुत सारे नौजवान मुसलमान होना चाहते हैं लेकिन ये एक रुकावट बनी हुई,
अब जो लजना तो फतावा है अलौलिया, एक लजना है मोतमर आलम इस्लामी की, और वो मुस्तकिल है, दायमी है, जिसमें तमाम इस्लामी ममालिक से मारूफ व मशहूर उलमा उन्होंने लिए हुए। हिंद से अबुल हसन नदवी साहब हुआ करते थे, हमारे यहां से तकी उस्मानी साहब आज भी उसके मेंबर हैं। तो इन्हें पहले इतला दी जाती है कि इजलास होने जा रहा है उसका, और ये टॉपिक्स हैं, इन पे आप अपने मकालाजात तैयार कर लें, आपके पास एक महीना है, दो महीने, चार महीने, छह महीने, कर लें आप तैयारी। कुछ खुद नहीं आ सकते, मकाला भेज देते हैं, उनकी तरफ से कोई बंदा वहां पढ़ देता, कुछ खुद आते हैं और अपना मकाला भी खुद पढ़ते हैं, और मजीद अगर कोई एक्सप्लेनेशन देनी है तो देते हैं वो। लंदन में मीटिंग थी क्योंकि मसला वहां का था, यूरोप का, तो उसमें ये मसला रखा गया। तमाम उलमा को कहा गया जी आप इस पे अपना, उलमा ने दी, और उसके बाद फैसला जो होता है वो कसरते राय से होता है, इत्तेफाक राय से नहीं होता, इसलिए कि इत्तेफाक राय तो फिर पैदा करना इसी तरह जैसा हमारे कालाबाग डैम पे इत्तेफाक राय कायम किया जा रहा है, यानी बनाना बहुत जरूरी है, जिंदगी और मौत का मसला है, लेकिन इत्तेफाक राय के साथ, और वो इत्तेफाक राय जो है वो कोई पैदा होने नहीं दे रहा, इत्तेफाक राय कसरते राय से फैसला होता। उनका मकाला जो है अगर कोई नोट ऐसा आता है इख्तलाफी नोट, तो उसको उसका हिस्सा बनाया जाता और वो फैसला किताबी शक्ल में लजना तो बहुसल इल्मिया की तरफ से शाया किया जाता और इख्तलाफी नोट लगाया जाता है कि फला मौलाना के नजदीक ये मसला था, लेकिन इत्तफाक राय से ये तय किया गया। ऑफिशियल जो उसका फतवा है वो वही होगा जो कसरते राय से हो, उसमें कसरते राय से फैसला यही किया गया कि जनाब बिल्कुल ये वारिस हो सकता है अपने बाप की जायदाद का, नौ मुस्लिम नौजवान अपने ईसाई बाप की विरासत का वारिस हो सकता। एक तो इसी तरह जिस तरह निकाह हो जाता है किताबिया औरत से, उसको दलील बनाया गया कि काफरों में और अहले किताब में फर्क है, लिहाजा अहले किताब जो रजिस्टर्ड है अगरचे उसके अकायद कुछ भी हो, लोगों ने अपने आप को ईसाई लिखवाया हुआ यूरोप में, और वो सिर्फ क्रिसमस के ईसाई होते हैं। एक उन्होंने फंक्शन रखा हुआ है जिसपे वो अपनी फैमिली के साथ, छुट्टियां उनको 10-15 हो जाती हैं, इकट्ठे होते हैं, लेके घूमते फिरते हैं, और फिर अगली क्रिसमस तक छुट्टी उनकी, इतनी सारी ईसाइयत लोगों में है, अदरवाइज वो एथिस्ट हो गए, मुल्हिद हो गए, लेकिन चूंकि रजिस्टर्ड ईसाई है लिहाजा कहा गया कि इनमें और दीगर काफरों में फर्क है, एक बात कि निकाह का मामला है। दूसरा कहा गया कि लिल्लाह माफी समावात व माफी लर्द, जमीनों आसमान में जो कुछ है वो अल्लाह का है, और ये अल्लाह का बंदा है, इसको क्यों मारूम रखा जाए, वो जायदाद उसके बाप की नहीं थी, वो अल्लाह की है, उसके बाप के मरने के बाद अल्लाह को वो मुंतकिल हुई है, और अल्लाह जो है वो उसने खुद का है। इन्ना लादा या रसूल इबादी सालिहून, जमीन के वारस मेरे साले बंदे होंगे तो ये ज्यादा हकदार है, फतवा तब्दील हो गया। हमारे यहां यही फतवा है कि जनाब ये जो सेंट हम स्प्रे इस्तेमाल करते हैं, इसमें अल्कोहल होती है और ये जायज नहीं है, ये बदलेगा कभी नहीं, हमारे यहां कभी नहीं बदलेगा, लेकिन लजना ने ओमान में उनका इजलास हुआ था और उसमें उन्होंने कहा कि जी इस अल्कोहल का पीने वाली अल्कोहल के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, बंदा शराब भी है अगर बोतल में से गिर गया कपड़ों पर तो बोतल नजस, वो कपड़े नजस हो गए, पीने वाली शराब नजस है, ना कि अल्कोहल जिसके साथ नाम लग जाए। और बाकायदा इसमें होता यह है कि इस किस्म के मामलात में लिखकर माहिरीन की राय ली जाती है, ये सिर्फ मौलवी बैठ के फैसला नहीं करते, उस फील्ड के साइंसदानों को जो मुसलमान साइंसदान होते हैं उनका भी फीडबैक लिया जाता है कि ये मसला है, प्लीज आप इसे हल करें, बताइए आप। उनका साहब ये जो अल्कोहल हम कहते हैं और लिखते हैं, हम तो ए सेट ऑफ मेडिसिन, सेट ऑफ मेडिसिन इज कॉल्ड अल्कोहल,
दवाइयों का एक मजमू है जिसका नाम हमने अल्कोहल रखा हुआ है। जिस तरह मैं हमेशा मिसाल देता हूं कि मैमल जो है जानवरों का एक सेट है जिसका नाम मैमल रख दिया कि जो भी दूध पिलाते हैं जानवर वो मैमल होते हैं। इसमें चमगादड़ भी है, चूहिया भी है, भेड़ बकरी गाय भी है, इंसान की मादा भी है, हमारी अम्मी भी उसमें शामिल है। अब कोई कह सकता है कि मेरी वालिदा चमगादड़ से मुशाबह, चूहिया से मुशाबह, गाय बकरी की तरह जबा करके कुर्बानी लगती है, सिर्फ इसलिए कि नसात मैमल लगा हुआ है। तो उनका कहते जी उसमें औसाफ वो नहीं होते लेकिन नाम उसका अल्कोहल ही होता। फतवा तब्दील हो गया, उनका नहीं जी इसका कोई ताल्लुक नहीं, पीने वाली शराब से कपड़े पलीद होते हैं, निजस होते हैं, उसे नहीं होते। आपकी खांसी की सारी दवाओं में वो शामिल होती, उसका हिस्सा है, लेकिन वो पीने वाली शराब नहीं है। उसकी प्रॉपर्टीज तब्दील हो जाती, सिफात उसकी बदली हो जाती है। आपके अपने यहां उसका फतवा मौजूद है कि अगर बाय द वे कोई कुत्ता नमक की कान में मर गया, खीवड़ा, और वहां पड़ा रहा वो 10, 20, 30, 40 साल, और नमक उसके अंदर तक धंस गया, बाल उसके झड़ गए, पूरा स्टैचू बन गया नमक का, वो ट्रांसपेरेंट, कहा गया कि अब वो क्योंकि उसकी सिफात तब्दील हो गई है, स्टैचू की शक्ल कुत्ते की है, अंदर कुत्ता कोई नहीं, सब कुछ नमक बन गया है, कहा गया जी अब आप उसकी दुम तोड़े और आंडी में हिला के खा सकते हैं। फतवा हमारे यहां मौजूद, कुत्ता नमक का बन जाए, अपनी सिफात खो दे, जो सिफात गालिब होंगी वो कंसिडर होंगी। अब उसमें चूंकि नमक गालिब है, अल्कोहल पे भी होते। तो अर्ज करने का मकसद यह है कि इस्लाम हमेशा वक्त के साथ चलता है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के फतावा उनके अपने शागिर्दों ने वक्त के तब्दील होने के साथ साथ 90% तब्दील हो गए, कहलाती फिकह अनफी है, उसका स्टार्ट वहां से, लेकिन मसाइल तब्दील होते। खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतजाद फैसले दिए एक ही चीज पर। जब आपसे एक बंदे ने रोजे में बोसे के बारे में पूछा तो आपने फरमाया कि मत करो, दूसरे को आपने कहा कि कोई हर्ज नहीं, तो उम्मुल मोमिनीन ने पूछ लिया कि मैंने आपको किसी और आदमी को तो कोई और बात कहते सुना था, आपने कहा कि जिसको मैंने मना किया था तूने उसकी उम्र देखी थी, जिसको मैंने इजाजत दी है उसकी तूने उम्र देखी थी, उम्र ने फतवा तब्दील कर दी। इब्ने सीरीन के पास एक बंदा आया और उसने आगे कहा कि जी मैंने ख्वाब देखा है कि मेरी चारपाई के नीचे आग जल रही है। आपने कहा फौरन कमरा खाली कर दो, मालो मता बच्चे लेकर निकलो वहां से। वो दौड़ता गया जाके उसने बच्चे खींचे बाहर निकाले, छत धड़ाम से करके गिर के। फिर इसी तरह एक बंदा आया और उसने आगे कहा जी मैंने ख्वाब देखा है कि मेरी चारपाई के नीचे आग जल रही है। आपने कहा चारपाई के नीचे खोदो, चारपाई के नीचे खुदाई की तो खुदाना निकला अंदर। किसने कहा हजरत ख्वाब तो एक ही है, उसने भी चारपाई के नीचे आग देखी थी, इसने भी चारपाई के नीचे आग देखी है, आपने ताबीर मुख्तलिफ बताई है। आपने कहा कि वो जिसको मैंने कहा था घर खाली कर दो, उसने गर्मी में आग देखी थी और गर्मी में आग अजियत होती है, इसलिए उसे कहा था कि उसे कोई अजियत मिलने वाली है लिहाजा घर खाली करते, और इसने सर्दी में आग देखी थी और सर्दी में आग राहत होती है, तंदूर वाला भी बड़े मजे लेते, तो इसलिए मैंने उसे कहा कि खोदो वहां से कोई राहत की चीज निकलेगी। देखना मौसम बदली होने से ख्वाब भी बदली हो गया, ताबीर भी बदली हो, लेकिन हमारे यहां कुछ नहीं बदलते। यहां आप 6 महीने बाद दुबई जाएं तो रास्ता ढूंढना मुश्किल हो जाता है, इतनी तेज तब्दीली आती है। आपने यहां 6 साल बाद भी जाएं, यकीन करें आप अस्तंजा करके जो वट्टा फेंक के आएंगे ना उसी जगह पड़ा होगा, बेफिक्र हो जाएं आप। यही हाल हमारी फिकह का है, चिढ़ते भी हैं। अब यहां आप देखें हमारे यहां
मौजू मेरा असल में और था, लेकिन आप बात चल पड़ी है तो फिर चलती रहनी दे। हमारे यहां फतवा यह है कि दूसरी जमात मकरूह है और मकरूह तहरीमी है। ठीक दिया उन्होंने, इससे उनका कि जी एयरपोर्ट पे इजाजत है, मुसाफर खाने, बस स्टैंड की, रेलवे स्टेशन की मस्जिद में इजाजत है, लेकिन मोहल्ले की मस्जिद में इजाजत नहीं है। उसकी वजह उन्होंने ये कोट की कि इससे वो जो असल जमात है उसकी शान और शौकत को जख पहुंचती है, वो मुतासर होता। जब हर बंदे को ये पता होगा कि जब भी आंखें मलता हूं मस्जिद जाऊंगा तो कोई ना कोई बंदा टक्कर जाएगा मुझे, जमात वाला स्वभाव मुझे पूरा मिल जाएगा, तो उसको जरूरत क्या है उस वक्त उठ के आने की, घंटा बाद आ जाएगा ना। लिहाजा वो हय आला सलाह वाली जो है उसकी टांगे काट देगी ये दूसरी जमात। इसलिए कहा कि जी चूंकि ये उसको नुकसान पहुंचा रही है, लिहाजा इस जरर की वजह से ये मकरूह। बात उनकी माकूल, समझ में आने वाली बात है कि भाई ये तो वाकईतन इसी तरह होता है। अब भी आप देखेंगे लोग जहां इजाजत है वो इसी तरह आते, सुस्त हो जाते हैं कि जब भी जाएंगे कोई ना कोई, अब्दुल्ला बार वाला दरवाजा बंद कर दो। अच्छा, यहां पे लोगों में चूंकि उर्फ है, जब आप किसी सोसाइटी में मिक्सअप हो जाते हैं तो आप उनका कल्चर ले लेते हैं, वो मजहबी कल्चर हो या सोशल कल्चर हो। यहां दूसरी जमात में आप देखेंगे कि 2 अरबी होंगे तो 10 पाकिस्तानी होंगे, टैक्सी ड्राइवर होंगे, तंदूर वाला होगा और 2-4 बंदे होंगे। ये क्या है? तरावी में आप देखते हैं, हमारे यहां 20 तरावी ना, 8 तरावी के बाद निकलने वाले अगर 10 अरबी हैं तो 25 पाकिस्तानी निकलेंगे। अपने यहां मस्जिद में ना घुसने दे मौलवी इनको, अगर एक दिन निकले इस तरह, ये वुसत कलबी है जो कि उलमा में होनी चाहिए, ये अवाम में हो गई है। किस वजह से? कल्चर के साथ मिक्स होने की वजह से। वो रोज देखते हैं लोग इसी तरह पढ़ते हैं, बल्कि आप देखेंगे जो असल जमात है, असल इमाम है, उसकी लोगों को बड़ी फिक्र होती है कि वो बिल्कुल शरीयत के मुताबिक होना चाहिए। 22 कैरेट का सोना, बाज लोग जितनी देर में वो कमीज के बाजू नीचे करते वो एड़ियां उठा उठा के देखते हैं कि मौलवी की दाढ़ी पूरी है कि कोई नहीं है, वो है कौन, है इमाम कौन है पहले ये तो देखो, कभी दाएं से देखेंगे। लेकिन जब दूसरी जमात में आते हैं तो क्लीन शेव को धक्के दे दे के आगे करते हैं, किसी को कोई फिक्र नहीं होती कि दाढ़ी है नहीं है, मूछें भी साफ है, पैंट शर्ट भी पहनी हुई है और वो पैंट टखनों से नीचे भी है, लेकिन उसी को धक्का मार के आगे करेंगे। क्यों? इसलिए कि खुद अपनी सूरह फातिहा भी सही नहीं, दाढ़ी तो बड़ी है लेकिन सूरह फातिहा नहीं आती, एक्सपोज हो जाएंगे अगर आगे हो गए तो। वो उसको ला वल्ला अंता, वो कहता है लाला, वो देखता है दाढ़ी की हिदमत हुआ है, वो कहता है लाला ला या शेखन ला वल्ला अंता। ये क्या है? ये ओपननेस, मैं इसकी कोई मजम्मत नहीं कर रहा, मैं ये कह रहा हूं कि ये उलामा में होना चाहिए था, ये अवाम में है। कि हो सकता है उसकी दाढ़ी नहीं है लेकिन वो आपसे अच्छी किरात कर सकते हैं और ऐसी बहुत सारी उसके अंदर नेकियां हो सकती हैं, वो सुन्नत की कमी है ना, फराइज में हो सकता है वो हमसे बहुत आगे। इन चीजों पर किसी के अल्लाह के कुर्ब का कतान अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। ऐसे ऐसे लोग हैं, क्लीन शेव हैं, लेकिन मैं ये हसरत करता हूं कि इस बंदे के पीछे मैं नमाज पढ़ लू। ऐसे ऐसे नेक लोग, मैं इसको मियार नहीं बनाता, लेकिन मैं ये कहता हूं कि जब आप मुख्तलिफ, इसलिए मैं हमेशा कहता हूं कि काश हमारी स्टेट के पास इतना पैसा हो कि हमारे मौलवियों को 6-6 महीने दुबई लगवाए हो, यकीन करे सारे झगड़े खत्म हो जाए, मस्जिदों की रजिस्ट्रेशन खत्म हो जाए, एक ही मस्जिद में सारे यही नहीं पढ़ते यार, सारे यहां पढ़ते हैं ना, एक ही मस्जिद में पढ़ते हैं ना, 20 वाला भी, 8 वाला भी, 12 वाला भी। हमारी मस्जिद में ही ऊंची अमीन कहने वाले 20 पढ़ के नहीं जाते, वितर भी मेरे पीछे पढ़ के जाते हैं।
क्या मसला है? जब तक तबीयत मानती है, दिल लगा हुआ है, उतनी पढ़ लो, जब बोझ लगे तो छोड़ दो, जब मारे बांधे के तुम करने लगो ना, फिर अल्लाह को इसकी जरूरत नहीं। जितनी आसानी के साथ इसे असल में रखा ही, इसको नफली इसलिए गया है, हमने तो उसको फर्ज बना दिया ना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चौथी रात क्यों नहीं पढ़ी थी कि कहीं तुम पर फर्ज ना कर दी जाए और फिर तुम उसमें कोताही करो, लेकिन हमने फर्ज कर दिया कि नहीं कर? यहां तक हमारे लोग कहते हैं कि पढ़नी है तो 20 पढ़ो वरना फिर 8 भी ना पढ़ो, तो फर्ज हो गई कि नहीं होगी? जिस चीज से हुजूर डरे थे कि मेरी उम्मत पर बोझ ना पड़े, वो मौलवी साहब ने लाद दिया कि नहीं लाद दी? भाई ये नफली इबादत है, खुश दिली से जितनी कर सकते हो उतनी करो। तो यहां हालांकि हम लोग इनके मेहमान हैं, ये मेजबान हैं। उसूलन मुसल्ला जो है ये मेजबान का हक होता है, चाहे उसका ताल्लुक किसी भी फिका के साथ हो, लेकिन इनकी मेहरबानी है कि वो हमें कुछ कहते नहीं है, हमारे पीछे आके पढ़ते हैं, चले वो रफायदायन करते हैं, मैं नहीं करता। लेकिन कभी किसी अरबी ने नहीं कहा कि रफायदायन क्यों नहीं किया आप, वो करते हैं, उन्हें पता कि हमारी रफायदायन हमारी अपनी नमाज का मसला वो कर लेते हैं। और हम भी ये नहीं कहते कि जिसने रफायदायन किया मस्जिद हो अब इसको मस्जिद में नहीं आने देना। इस तरह नमाज एक ही मस्जिद में पढ़ी जाती। तो बात यहां से शुरू हुई थी कि हमने अपनी हरकत से दीन को नौजवान के लिए एक मसला बना दिया। वो मुसलमान रहना चाहता है, कैसे मुमकिन है एक मुसलमान का बच्चा जो है वो अपने मजहब को छोड़ देना चाहता हो? वो जो किसी ने कहा कि आई ऐसी मौज के साहिल छूट गया, वरना अपनी कश्ती कौन डुबोता है? आपको अपना इलाका प्यारा है, गलियां प्यारी हैं, मजहब प्यारा नहीं होता? यहां दुनिया की हर सहूलत मौजूद है, अंग्रेज यहां भाग के आ गए, लेकिन आप अपने गांव को तरसते हैं कि नहीं तरसते जिसमें बिजली भी कोई नहीं है? फिर मजहब से नफरत कैसे हो सकती है? उनको नफरत नहीं है, वो हाथ पांव मारते कि कोई हमें बचा ले डूबने से, कोई हमारे सवाल का जवाब दे दे। मौलवी साहब को मसला ही कोई नहीं, तो पहला काम ही फतवा। आप उस डॉक्टर को क्या कहेंगे कि मरीज के पेट को दर्द हो रोक के मर गया है भाई, और लोग कहें कि भाई डॉक्टर है आखिर, इतना अरसा पढ़ा है उसने, उसकी राय जो है वो। आपने सुना लतीफा के कोई साहब थे, कहते कि सिख छत से गिरा बेहोश हो गया, डॉक्टर बुलाया तो वो भी उन्हीं में से होगा, उसने आके चेक किया, उन्होंने कहा जी मर गया है। इतनी देर में उसको होश आ गई थी, उठ के बैठ के कहने लगा मैं तो अली जिंदा, बीवी ने कहा मरने प्यार हो, डॉक्टर तू है गए ये। लोग कहते हो मौलवी ये है कि तुम मदरसे में 16 साल उसने पढ़ा, वो अगर कहता तुम मुर्ताद हो गए हो तो तुम मुर्ताद हो गए। तो ये फतवे नौजवान का इलाज नहीं है, उनके सवालात का सामना करना पड़ेगा। जो हमारे अंदर कोताहियां हैं उनको मानना पड़ेगा, हां ये मसला है हमारे साथ, जो तुम बात कह रहे हो ठीक, उसके लिए अपनी हदों से थोड़ा सा एडजस्ट। आप देखो ना, कोई बंदा जब नया आता है तो उसके लिए आप हिलते हैं, जगह बनाते हैं, जब एक नई बात सामने आती है तो आप थोड़ा सा इधर उधर हल्के उस बात को अकोमोडेट करते हैं, हम हिलने के लिए तैयार नहीं। तो मसला यह था कि हमारा हिजरी साल जब शुरू होता है तो मुल्क के अंदर एक अजाब मुसल्लत हो जाता है, कुछ लोग पूरे मुल्क को यरगमाल बना लेते हैं, गोया इस्लाम सिर्फ 10 दिन के लिए आया था, 10 दिन के लिए गाना बजाना बंद, कपड़े काले, बाजारे हुसन भी बंद, वो भी जंजीरें पहन लेती हैं एक एक 5-7 इकट्ठी होके, और वो भी नेकी कमा रही होती हैं। 10 दिन के बाद फिर वो जैसे कहते हैं ना खाना खुल गया जे, वो फिर कुफर खुल जाता है, 10 दिन के लिए मुकैद होता है। कुछ लोग उस पर फिर धमाके करते हैं, बंदे मारने की कोशिश करते हैं, दोनों सूरतों में इस्लाम बदनाम होता है। वो जो 10 दिन होता है वो इस्लाम है ही नहीं, और उसको रोकने के लिए जो वो करते हैं वो भी इस्लाम नहीं है।
असल में जो 10 मुहर्रम को हुआ है वो तो फल है, जिस दिन दरख्त लगा है वो कोई और दिन है। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा अगले जुमे में इसको समेटने की। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।